प्रॉपर्टी ज्यादा नहीं है, प्रॉपर्टी का बहुत हमारे पास आता है, हमारे को जो पास में आ रहे हैं सारा का सारा प्रॉपर्टी का रुझान है ही सारा, अगर ये प्रॉपर्टी का ठीक हो जाए तो प्रॉपर्टी कन्वर्ट्स इनटू Sir, so far we have got 1,366 cases. Yes. Out of them, 999 have been decided, while 367 are under consideration. This is the bifurcation of the cases which have been decided. Three belong to the enmity cases, 193 are family disputes, while 351 are monetary disputes. और उधर ये सारा रोड इसका सिविल कहता है पर बहुत जबरदस्त प्रश्न है ये तो देर पर ओवरऑल द प्राउंस بسم اللہ الرحمن الرحیم معزز مہمان خصوصی چیئرمین پاکستان تحریک انصاف قابل عزت انسپیکٹر جنرل آف پولیس خیبر پختونخوا قابل قدر صوبائی وزیر تعلیم قابل احترام پیٹرن ان چیف ڈسپیوٹ ریزولوشن کاؤنسل معزز ارکان اسمبلی سینئر پولیس آفیسرز قابل قدر مہمانان گرامی اور ڈی آر سی کے معزز ممبران السلام علیکم ہم آپ کو کوہاٹ ڈی آر سی آمد پر خوش آمدید کہتے ہیں آج یہ سادہ مختصر اور پروکار تقریب کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا جاتا ہے جس کے لیے میں مولانا صاحب کو دعوت دیتا ہوں کہ تشریف لائیں اور ہماری رہنمائی کریں بسم اللہ الرحمن الرحیم وَإِن طَائِفَتَانِ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اقْتَتَلُوا فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ فَإِن بَغَتْ إِحْدَاهُمَا الْأُخْرَى فَقَاتِلُوا الَّتِي تَبْغِي حَتَّى تَفِيَ إِلَى أَمْرِ اللَّهِ فَإِنْ فَاءَتْ فَأَصْلِحُوا بَيْنَهُمَا بِالْعَدْلِ وَاقْسِطُوا إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُقْسِطِينَ إِنَّمَا الْمُؤْمِنُونَ إِخْوَةٌ فَأَصْلِحُوا بَيْنَ أَخَوَيْكُمْ وَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ ترجمہ اور اگر مومنوں کی دو جماعتیں آپس میں لڑ پڑے تو ان کے درمیان صلح کرا دو پھر اگر ان میں سے ایک جماعت دوسری پر زیادتی کرے تو تم اس سے جنگ کرو جو زیادتی کرے یہاں تک کہ وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی طرف لوٹ آئے پھر اگر وہ رجوع کر لے تو دونوں کے درمیان عدل سے صلح کرا دو اور انصاف کرو بے شک اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کو پسند کرتا ہے بے شک مومن تو بھائی بھائی ہیں پس اپنے دو بھائیوں کے درمیان صلح کرا دیا کرو اور اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہو تاکہ تم پر رحم کیا جائے جزاک اللہ اب میں ڈسپیوٹ ریزولوشن کونسل کوہاٹ کے پیٹرن ان چیف ریٹائرڈ چیف جسٹس ابن علی صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ ڈی آر سی کے بارے میں مختصراً تعارف پیش کریں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم جناب عمران خان صاحب چیئرمین تحریک انصاف جناب آئی جی پی صاحب خیبر پختونخوا جناب منسٹر صاحب اور ایم پی اے ایم این اے صاحب ڈی آئی جی صاحب ہمارے وکلا صاحبان جس میں بال اس
एसोसिएशन के सदर भी मौजूद हैं, एक लेडी वकील भी मौजूद है और हमारे मुअज्ज़ज़ अरकीन डीआरसी अस्सलाम वालेकुम। जनाब मैं ज़्यादा टाइम आपका नहीं लूँगा। आपको पता है कि ये जो डिस्प्यूट हम जर्गे करते थे ये तो हमारे खून में शामिल है, पख्तून के खून में शामिल है और इसी तरह से हर गांव में, हर इलाके में, हर सूबे में, छोटे बड़े शहरों में जर्गे होते थे, बुजुर्ग होते थे और वो हर किस्म के मामलात में दखल देते थे और फैसला करते थे, लोगों का वो सिलसिला जारी था। इसमें आपने देखा जनाब कि अस्करी कुवत और दुश्मन अनासर लोग आए और उन्होंने शरीफ लोगों को कत्ल किया, बुजुर्गों को कत्ल किया, जरगा मिंबरान को कत्ल किया। यहाँ तक नहीं जी, बल्कि पुलिस का असल काम जो है वो लाइन ऑर्डर को कायम करना है। उन्होंने पुलिस पे भी दावा बोल दिया, बड़े बड़े अफसर, DIG लेवल के अफसर, DSP लेवल के अफसर, उनको भी वो कत्ल कर दिया। नेचुरली नतीजा क्या निकला? नतीजा ये निकला कि पुलिस अपने बचाव के लिए डिफेंसिव हो गए, वो जो उनका लाइन ऑर्डर का काम था वो इसी तरह रह गया। हमारे मशरान भी चले गए और पुलिस का ये हाल हुआ। तो ये पुलिस के अफसरान का ये अच्छा सोच था कि उन्होंने DRC की तरफ अपना रुख मोड़ दिया और DRC हमारे से वजूद में आया। उसमें ये आप जनाब देखें कि इलाका के बड़े बुजुर्ग लोग, उसमें वकला भी शामिल हैं, मैं भी शामिल हूँ, उसमें डॉक्टर भी हैं, फौज के अफसर भी हैं और यहाँ के जो बिजनेसमैन हैं उनके हर तबका से बड़े शरीफ लोगों का चुनाव हुआ और वो 3 साल से तकरीबन काम कर रहे हैं। अभी तक कोई ये बताए कि एक मेंबर के खिलाफ कोई शिकायत हुई हो। यहाँ तो लोग आते हैं, दो फरीक जब आते हैं आमने सामने तो वो तो लड़ाई झगड़े और फिर एक दूसरे पर बहतान वो लगाते हैं, लेकिन यहाँ पे ये सिलसिला बड़े अमन से ये जारी है और इंशाल्लाह जारी रहेगा। हम ये समझते हैं कि ये तो सदका जारिया है, ये तो नेक काम है। अल्लाह ने हमें हुक्म दिया है कि हकूकुल्लाह तो एक चीज़ है, हकूकुल्लिबाद दूसरी चीज़ है। हमसे पूछा जाएगा कि आपने दुनिया में अच्छा काम, नमाज रोज़ा तो आप जन्नत के लिए करते हैं लेकिन लोगों के साथ आपने क्या किया, उनकी बेहतरी के लिए आपने क्या किया है, तो इसके लिए हम जवाब देंगे और पुरजोर जवाब देंगे। अल्लाह ने हुक्म दिया है कुरान में कि अगर दो कलमा गो वो आपस में लड़ें तो आपका फर्ज बनता है कि आप उनमें सुलह करें। तो इस लिहाज से हम काम कर रहे हैं और बहुत अच्छी तरह से काम कर रहे हैं। जनाब हमारे 21 मेंबर हैं, ये DRC क्वाड का जो काउंसिल है इसके 21 मेंबर हैं, एक लेडी मेंबर है जो सामने बैठी हुई है। तो हफ्ते में 3 पैनल हम बनाते हैं 3-3 मेंबरों का और वो तकरीबन तमाम हफ्ते वो काम कर रहे हैं। तो अपना किराया लगाते हैं, घर से आते हैं, ना यहाँ से कोई खुराक कोई मिलता है और अपने खर्चे पे घर वापस चले जाते हैं। ये एक बहुत बड़ी कुर्बानी है और वो ये हम कर रहे हैं। मैं वो ज़्यादा तफसील में नहीं जाना चाहता। 3 साल में सैकड़ों केसेस हमारे फैसला हुए हैं और लोगों को रिलीफ मिला है। खासकर ये जो घरेलू झगड़े हैं मियां बीवी के दरमियान, उसमें ख़ास कर पेशरफ्त हुई है। हमने खावंद को बुलाया तो वो जब आया सामने और बीवी भी है तो यहाँ वो मिलके और वो यहाँ से
दोनों इकट्ठे चले गए तो इसमें भी हमारा काम काफी वो है और इसी तरह और मुकदमा एक मुकदमा का मैं खास कर जिक्र करता हूँ आप इससे अंदाजा लगाएं जना कि हम कितना बड़ा काम कर रहे हैं ये एक हवासी बांडा का क्वार्ट के लोग हैं उनका दोनों के दरमियान मर्डर केसेस हुए थे और जायदाद पे झगड़ा था जरूरी बात है जी पठान में तो जायदाद भी झगड़े होते हैं तो ये फैसला है अर्दो फरीकैन हाजिर हैं अर्दो फरीकैन की माँ बहन जायदाद और तनाजा में कतल मुकातला हो चुका है दोनों फरीकैन की बाहमी रजामंदी से जैल फैसला किया जाता है कि कुल जायदाद 20 जरीब 14 करना जिसकी कीमत उन्होंने 8 लाख रुपए फी जरीब लगाई जाकर टोटल 1,60,00,000 रुपए बन किए जिसमें से 50 लाख रुपए नकद बजरिए डीआरसी अदा किए गए हैं और बकाया रकम भी बजरिए डीआरसी अदा की जाएगी अर्दो फरीकैन के माँ बहन राजीनामा किया गया ये बस बशक्ल राजीनामा है तो आप देखें जी एक दो मर्डर केसेस खत्म हुए एक वो जो जमीनी तनाजा था वो भी खत्म हुआ तो इंशाल्लाह हम बहुत अच्छे तरीके से जा रहे हैं और आपसे रिक्वेस्ट है कि इसको न सिर्फ के पी के में बल्कि पाकिस्तान लेवल पे एक मॉडल बनाया जाए तो इंशाल्लाह इसमें काम हो रहा है और ये चलता रहेगा बड़ी मेहरबानी थैंक यू और टाइम बहुत अच्छा शुक्रिया जी कदर अब मैं रिक्वेस्ट करूंगा इंस्पेक्टर जनरल ऑफ पुलिस खैबर पख्तूनख्वा जनाब सलाहुद्दीन खान महसूद से कि अपने ख्याल का इजहार फरमाएं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मोहतरम इब्न अली साहब रिटायर्ड चीफ जस्टिस एंड हेड ऑफ डीआरसी मिस्टर इमरान खान चेयरमैन पीटीआई तमाम मौजूदा सूबाई और कौमी और जिले असम्बलियों के मेम्बरान साहबान डी आर सी के मेम्बरान साहबान बार के और मीडिया के जो दोस्त बैठे हैं सब अस्सलाम वालेकुम मैं इब्न अली साहब की बात की तायद करते हुए ये कहना चाहूँगा कि आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि आप अपने खर्चे पे आते हैं और अपने खर्चे पे जाते हैं और खैर का काम करते हैं आपका मेरे ख्याल में क्वाड की के लोगों पे भी और हम पे भी आपका एहसान है और अल्लाह इसको इसके बदले में आपको आखरत की और दुनिया दोनों की खुशियां और राहत नसीब फरमाए आप सबको मैं सुबह आपसे प्रेजेंटेशन में आपको बता रहा था रिगार्डिंग जो पुलिस एक्सेस सिस्टम में लोगों की शिकायत आती है गिले शिकवाते हैं पेंडेंसी ऑफ केसेस होते हैं बहुत बड़ा लोड केसेस का हमारे पास आ रहा है सिविल डिस्प्यूट्स का बच्चों की लड़ाई का घरेलू मसाइल का जमीन जायदाद पानी या कारोबार के लेन देन का बहुत बड़ा रोड आता है बहुत सारे केसेस में पुलिस के पास कानूनन इख्तियार नहीं होता जिसकी वजह से हम उन केसेस को डील तो करते रहते हैं लेकिन वो लंबे भी हो जाते हैं आखिर में जराइम में जाके वो कल्मिनेट होते हैं और हमारे पास कानूनी रास्ता नहीं होता बहुत सारे केसेस में थाने की पुलिस या जिले की पुलिस को लोग रिक्वेस्ट करते हैं इंटरव्यू करने के लिए कि आप हमारे मसाइल हल कर दें बावजूद इसके कि वो जानते हैं कि ये पुलिस का काम नहीं है हमारे पास हर किस्म के लोग आते हैं रिक्वेस्ट लेके कि हमारे पैसों के मसाइल हैं या गाड़ी बेची है या कारोबार का मसला है या दुकान का मसला है या घर पर कब्जा हो गया और पुलिस जहाँ तक मुमकिन होती है अफहाम तफहीम से अगर रास्ता निकाल सकती है तो निकालती है उसमें कोई मुजायका नहीं है लेकिन पुलिस का टाइम दहशतगर्दी के खिलाफ लड़ने के लिए और जराइम के खिलाफ लड़ने के लिए नंबर एक नंबर दो फरीकैन की अगर किसी की रजामंदी ना हो तो फिर पुलिस की इंटरफेरेंस भी मेरे ख्याल में फिर मजाज नहीं है इंटरफेरेंस में डीआरसी का निज़ाम जिस तरह अली साहब ने बताया हमारे पाकिस्तान में भी है लेकिन खासकर पख्तून एरियाज में तो बहुत रिवाज है
7000 فیصلے ہو رہے ہیں سال کے سارے پروونس میں 6000 سے لے کر 7000 تک جو ہمارا لوڈ تھا وہ بھی کم ہو گئے جو 7000 کیسز میں فیصلہ نہ ہونے کی صورت میں 3-4 یا 7000 کرمنل کیسز میں چینج ہونا تھا وہ لوڈ بھی ہمارا کم ہو گئے اور اس ڈی آر سی کی خوبی یہ ہے کہ اس ڈی آر سی کو قانوناً ابن صاحب اس سے بہتر جانتے ہوں گے لیکن قانوناً اس میں کسی مداخلت کی یا اس کو کسی اعتراض کی گنجائش بھی نہیں ہے اس لیے کہ فریقین بھی اپنی مرضی سے آتے ہیں اور سالسی بھی اپنی مرضی سے وہ آپشنلی اس پہ اقرار کرتے ہیں یا اگر پسند نہ ہو تو دیکھنا چاہتا ہوں یہ سر ہیومن سوسائٹی فیل ہوئی ٹوینٹ فار رائٹنگ ڈاؤن لاز اینڈ ٹوینٹ فار فارمل سسٹمس جب تک ہیومن سوسائٹی فیل نہیں ہوتی تھی تو دے وڈ ڈیسائڈ دیئر اون ایشوز سو آئی تھنک وی آر دس از دا بیسٹ آف دا اینشنٹ کمنگ الانگ ود دا بیسٹ آف ٹوڈے ان کو ہم نے ہر لحاظ سے سپورٹ بھی کرنا ہے ان کو ہم نے ہر لحاظ سے سر ایکسپینڈ بھی کرنا ہے کچھ اضلاع میں ڈی آر سی کی ایکسپینشن کی مزید ضرورت ہے اٹ ہیز ٹو گو ڈاؤن ٹو دا پولیس اسٹیشن لیول آلسو اس پہ ہم سر کوآرڈینیشن ہماری رہتی ہے میری امید بھی ہے سر ہماری کوشش بھی ہے کہ وی ول گیو دا پیپل آف خیبر پختونخوا بیٹر سسٹم آف ڈلیوری آف جسٹس جس میں خوشی خوشی ہے جس طرح صاحب نے کہے تھے یہاں سے گھر جاتے ہیں مزید دفاتر مزید کچہریاں مزید تھانوں کی گنجائش اس میں نہ رہے دیر از نو بیٹر سسٹم دین دیٹ وین ٹو پیپل کین سٹ ڈاؤن ٹوگیدر اینڈ ڈیسائیڈ امنگسٹ دیمسیلوز میں اس کے اوپر ابن علی صاحب کا دوبارہ شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں آپ جیسے مشران بھی ہیں انہیں اس سسٹم کو سپورٹ دیا اسی کو آپ اسی کا ایڈوکیٹ ہیں اور آپ کی وجہ سے رزلٹ آ رہے ہیں جتنے آپ کے ممبران صاحبان ہیں اینڈ سر میں آپ کی موجودگی میں تجویز کرنا چاہتا ہوں یہ پہلے اوائل میں ہم تانوں میں بیٹھتے تھے اور تین ممبران صدر میں سٹی میں اور وہاں ادھر ادھر تو لیکن ہمارے بیک پہ لیگل کوئی نہیں تھا فورس تو ہمیں یہ خطرہ تھا کہ ہم تو یہ کام کر رہے ہیں لیکن کسی وقت تک کوئی ہائی کورٹ جائے اور درخواست دے دے تو ہمارا کام وہاں وہیں پہ بند ہو جائے اور اس سے یہی ہوا تو ایک آدمی کیا اس نے کہا جی یہ تو پیرل سسٹم ہے اور یہ لوگ کام کر رہے ہیں تو کچھ مہینے ہمارا کام بند ہوا یہ ڈی آر سی کا جی ہاں جی ڈی آر سی ہاں ہائی کورٹ بھی بند کر دیا پھر انہوں نے پھر چیف جسٹس سے میرے خیال میں آئی جی پی ملے اور انہوں نے کہا کہ بھائی آپ اسمبلی میں جائیں اور اس کو وہاں سے پھر پاس کرائیں تو پھر حکومت نے اور ہم ان کے شکر گزار ہیں اور ایک بل پاس کرایا جو پولیس آرڈر کا حصہ بن چکا ہے اور اس میں یہ ڈی آر سی کا خاص ذکر ہے اب ہم گھبراتے نہیں ہیں کوئی مقدمہ آ جائے تو ہمارے بیک پہ لا ہے تو ہم انشاءاللہ اب بولڈلی کام کریں گے بہت شکریہ جناب اب سر تقریب کے اختتام کی طرف بڑھتے ہوئے میں گزارش کروں گا جناب چیئرمین پاکستان تحریک انصاف عمران خان صاحب سے کہ اپنے خیالات کا اظہار کروں بسم اللہ الرحمن الرحیم پہلے تو میں ابن علی صاحب آپ کو اپنی قوم کی طرف سے آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ کا کام کر رہے ہیں آپ جس طرح قرآن کی آیت پڑھی گئی کہ جو انصاف ہے اس کا اسلام میں سب سے زیادہ ایمفیسس انصاف ہے اور وہ اس لیے ہے کہ جب انصاف ہوتا ہے تو معاشرے میں امن آتا ہے اگر انتشار ہوتا ہی اس لیے ہے کہ جب معاشرے میں لوگوں کو انصاف نہ ملے تو یہ جو انصاف کی جد و جہد ہے ملک میں پہنچانے کی اس کے اندر یہ بہت امپورٹنٹ یہ جو آپ کا رول ہے کہ آپ اپنا ٹائم دیتے ہیں والنٹیئرز ہیں خود تکلیف لیتے ہیں یہ انصاف دینے کے لیے یہ جو کانسیپٹ ہے ڈیوالٹ یعنی گراس روٹ پہ لوگوں کو انصاف دینا یہ بڑی پہلے میں آج سے کوئی 26 سال پہلے میں قبائلی علاقے گیا تو میں نے جب قبائلی علاقے کا دورہ کیا تو مجھے احساس ہوا کہ وہاں تو ہمارے سیٹل ایریاز کے مقابلے میں کرائم فری وہاں تو کوئی جرم ہوتے ہی نہیں ہے تو میں نے جب دیکھا تو اس کی اصل وجہ یہ تھی کہ ہر گاؤں کا اپنا جرگہ تھا اور اپنے جرگے کی وجہ سے لوگوں کو جو آج آپ کام کر رہے ہیں اس طرح ہر گاؤں میں لوگوں کے پاس
एक्सेस था इंसाफ को, यानी वो एक्सेस टू जस्टिस जिसे कहते हैं कि लोग इंसाफ ले सकते थे और उनको पैसा नहीं खर्च करना पड़ता था, उनकी टाइम नहीं लगता था, बड़ी जल्दी लोगों को इंसाफ मिल जाता था, जिसकी वजह से वो इलाका जिधर सबसे ज्यादा पर कैपिटा वेपन्स हैं, बंदूकें हर किस्म की कबाइली इलाके में, लेकिन वहां सबसे कम क्राइम थी क्योंकि लोगों को इंसाफ मिल जाता था। तो ये मैं आप 26 साल की बात कर रहा हूं, मैं तब से ये कहता गया कि आम आदमी को इस मुल्क में इंसाफ अगर देना है तो उनको वही जो उनका मॉडल है जगह का वो गांव में लेके जाएं, आम आदमी को जस्ट इंसाफ की के दायरे में लेके आए, क्योंकि यहां इस वक्त हाल ये है कि अगर आप गरीब आदमी हैं आपको इंसाफ नहीं मिलता। अगर शायद अगर आपका गरीब आदमी और गरीब आदमी का केस हो तो शायद आपको इंसाफ मिल जाए, जिधर एक कमजोर आदमी ताकतवर के सामने आता है उसको इंसाफ नहीं मिलता। पाकिस्तान में आप कहीं भी देख लें, कहीं किसी सतह पे देख लें, एक कानून कमजोर के लिए, एक ताकतवर के लिए, और कमजोर जब ताकतवर से उसका कहीं भी डिस्प्यूट होती है तो कमजोर जेल में जाता है, कभी ताकतवर को यहाँ के इस मुल्क में कानून उसको उसका इंसाफ नहीं करता, और अगर करता भी है तो वो कहता फिरता है मुझे क्यों निकाला। इसलिए मैं ये समझता हूँ कि ये जो आपका मॉडल है ये हमें बिल्कुल आपकी नैब अली साहब आपकी पार्टी के सारे पाकिस्तान में रेप्लिकेट करना है। ये जरका का सिस्टम था पश्तून में और सबसे कम था सिंध के अंदर, तो ये जो सिस्टम है इसको हम फॉर्मलाइज करके नीचे तक लेके जाएं, और थाने में आपकी बात बिल्कुल ठीक है, थानों तक जाना चाहिए, और इसकी खूबसूरती ये है कि ऑप्शनल है, लोग ये कह सकते हैं कि जी हमें ये कबूल नहीं है, और अगर ये हम सिस्टम ले जाएं तो जो हमारी अदालतें हैं उनमें से बड़े केसेस खारिज हो जाएगा। तो हमारे मुल्क में अगर हमने इंसाफ लेके आना है तो शुरू करना है हमने ग्रास रूट से, और ये जो आपने मॉडल दिया है माशाल्लाह कामयाब मॉडल है, ये लोगों को पसंद आया है, इसमें हमने क्राइम फिगर्स भी देख रहे हैं कि वो नीचे आ रही हैं क्योंकि इससे ज़्यादातर लोगों के मसले हल हो रहे हैं, और हम समझते हैं कि ये माशाल्लाह जो आपका कामयाब एक्सपेरिमेंट है, अब ये इंशाल्लाह जब तहरीक इंसाफ इलेक्शन जीतेगी अगले साल तो ये हम सारे पाकिस्तान में लेके जाएंगे। बहुत शुक्रिया सर, आपने मैं रिक्वेस्ट करूंगा इंस्पेक्टर जनरल पुलिस खैबर पख्तूनख्वा से कि वो DSC के पैटर्न चीफ को KPK पुलिस की तरफ से शील्ड पेश करें। बहुत शुक्रिया सर, अब हम बढ़ेंगे किताब की तरफ, जनाब चेयरमैन से गुजारिश है कि दीवानों की किताब पे अपने तासुरात का रवान करें, अपने तासुरात का रवान करें। थैंक यू सर, मैं जी 20 साल पहले आपके जब कैंसर के लिए आए थे तो उस वक्त भी मैं आपका होस्ट था, और अब DRC का एक बहुत पुरानी याद है।
दौरान में जे डी आर सी की समस्या Thank you, madam.